अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन बटन को दबाना मत भूलिएगा ताकि आने वाली हर नई वीडियो आप तक ज़रूर पहुँच सके। आज की वीडियो में हम आपसे इस बारे में बात करेंगे कि कई हज़रात पूछ रहे थे कि जो ऑस्ट्रेलियन बर्ड्स होते हैं वो जल्दी अंडों पर नहीं आते, हालांकि वो उन ब्रीड अच्छी करते हैं, यानी कि क्रॉस वगैरह करते हैं, पर अंड मादी जो है वो अंडों पर नहीं आ रही। तो मेरे भाई, अंडों पर मादी को लाने के लिए सबसे पहले तो आपको चाहिए होगी दो चीज़ें, बहुत सस्ती चीज़ें हैं और तजुर्बाकार, ये यानी कि तरीका आजमूदा अमल है ये। आपने क्या करना है, 2 किलो बाजरा लेना है, मोटा बाजरा लेना है, बारीक बाजरा नहीं, मोटा बाजरा लेना है आपने। उसमें दो देसी अंडे मिला लें। अगर आपके पास देसी अंडे नहीं है तो आप ये जो आम रूटीन पर दुकानों से मिल जाते हैं फार्मी अंडे, आप ये भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये दो अंडों को 2 किलो बाजरे में मिक्स कर लें अच्छी तरह, छाँव में खुश्क करने के बाद, छाँव में अच्छी तरह खुश्क करने के बाद इसको, जब अच्छी तरह खुश्क हो जाएगा इसको हाथ से मिसल लें। मिसल लेने के बाद इनको परिंदों को डाल दें। इंशाल्लाह आपके परिंदे जो है ना, 2 हफ्तों के अंदर अंदर या 3 हफ्ते लगा लें, मैक्सिमम जो है वो 4 मंथ या 3 मंथ लगते ही लगते हैं, आपकी मादी अंडे देना शुरू कर देगी और अच्छी ब्रीड करेगी, बहुत अच्छे बच्चे निकालेगी। कई मादियाँ होती हैं जो अपने बच्चों को अंडों से निकालती हैं, वो अंडों से निकाल के खा जाती हैं, या कुछ कई बच्चों के पर खा जाती हैं, बच्चे मर जाते हैं, बड़े नहीं होते। तो ये आजमूदा अमल है। आपने सिर्फ बाजरे के अंदर 2 किलो बाजरा लेना, 2 किलो बाजरे में आपने 2 अंडे मिलाने हैं, देसी या फार्मी। उनको अच्छी तरह पहले मिलाना है, हाथों से मिला लें, हाथों से मिलाने के बाद छाँव में खुश्क करके डाल दें। इंशाल्लाह आपके बर्ड्स, मैं कहता हूँ, जल्द बहुत जल्द अंडे देना शुरू कर देंगे और बच्चे देना शुरू कर देंगे, बहुत अच्छी ब्रीड होगी। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, क्योंकि मेरा नया चैनल है, मेरे पास अभी कुछ इतना अच्छा सेटअप नहीं है, मेरे पास सिर्फ एक लैपटॉप था जिसकी वजह से ये वीडियो आप तक पहुंच सकी है। बाकी आप यानी कि सब्सक्राइब कर दीजिएगा मेरे चैनल को। उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी।